अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है। रिंग नेक पैरट जनाब चेक करें, माशाल्लाह अडल्ट है। एज इसकी हो गई है तकरीबन 3 साल हो जानी है रमज़ान में। और माशाल्लाह चेक करें ये कितना अच्छा टेम है, ज़ीरो बाइट आपके सामने बिल्कुल जनाब। फुल टाकिंग है, फुल मस्ती है। वीडियो मज़ीद देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। जो दोस्त नए हैं चैनल को, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें। और ये मैंने छोटा बच्चा पाला था, तकरीबन 15 दिन का लिया था, तो इसको मैंने टेम किया, फीड वगैरह करवाई। तो जिस तरह मैंने इसको टेम किया उसी तरह ये टेम हो गया। चेक करें, मेरे हाथ के ऊपर भी बैठता है, ये बिल्कुल बाइट नहीं कर रहा।